कभी महसूस किया है गांव के कच्चे रास्तों पे बरसती हुई बूंदों को, हवा में सरसराते उन पीपल के पत्तों को, खेतों में मस्ती करते हुए उस नादान बचपन को। ये एक दौर था साहब जो शायद सबने जिया है। बचपन का ये पल अब लौट के तो नहीं आएगा, पर एक सुकून भरी यादें हमेशा के लिए दे गया। गर्मी की छुट्टियों में नानी के घर जाने की खुशी सबसे ज्यादा होती थी। वहां जिंदगी एक आजाद परिंदे की तरह लगती थी। न बस्ते का बोझ, न पढ़ाई की फिक्र। खेलते खेलते कब शाम हो जाती पता ही नहीं चलता था। सच है कि जब जिम्मेदारियों का बोझ सताता है ना, तो बीता हुआ कल बहुत याद आता है।